आपको जान के हैरानी होगी कि जापान में एक लाला नाम का पेंगुइन था जो रोज मछली बाजार से खरीदने जाता था। जहाँ से वो मछली खरीदता था वहाँ के मालिक से उसकी अच्छी जान पहचान होगी थी। इस वीडियो में आप साफ साफ देख सकते हैं कि जब मछली वो खरीदता है वहाँ की मालकिन उसको देखकर काफी खुश हो जाती थी। रोज उसे एक मछली खिलाती थी, बाकी मछली उसके बैग में डाल देती थी और फिर वो घर लेकर लौट जाता था। दोस्तों, आप भी जानते हैं कि पेंगुइन ठंडी जगहों में पाए जाते हैं और ठंडी जगहों पर रहते हैं, लेकिन ये पेंगुइन इस माहौल में भी जीना सीख रहा था। जहाँ भी उसे गर्मी लगती वहाँ लोग उसे पानी डाल देते जिससे वो ठंडा हो जाता और फिर घर लौट आता और अपने मालिक को मछली दे देता और इसके लिए एक ठंडा रूम भी था। ऐसे स्मार्ट पेंगुइन के लिए एक लाइक फ्रेंड बनता है।